चॉकलेटी स्टार हमारे श्याम चाय जी हैं, क्या कुछ कहना चाहिएगा? यही कहना चाहते कि आपका दर्शन हो गया, हम धन्य हो गए। क्या कर रहे हैं यार तू? लड़का बटुक मटुक। राम राम भाइयों, कैसे हैं आप सब? ऐसा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज बटुक मटुक का हे भगवान, ये क्या हो रहा है? मेहरबानी करके मुझे उपनयन संस्कार है, तो चलते हैं उसमें। बस पास ही में है गाइस, और आप लोग ब्लॉग में बने रहिए। आज उपनयन संस्कार आप सभी को दिखाएंगे। अभी आ गए हैं मटुक भाई के घर पे, और देखिए अभी पंडाल इधर चारों तरफ से लगा हुआ है, और सामने गाइस इधर खाना बन रहा है, ठीक है। और ये रहा पंडाल, और ये रहा पंडाल, देख सकते हैं गाइस आप लोग। और अभी हम चलते हैं उधर, जनेऊ शुरू हो गया है उपनयन संस्कार, तो आप सभी को दिखाते हैं गाइस। अभी उपनयन संस्कार शुरू हो चुका है, और यही है लड़का बटुक मटुक। ओम पवित्र स्तो वैष्णव्य प्रणव उत्पन्नम चित्रेण पवित्रेण सूर्यस्य रश्मिभिस्तस्ते पवित्र। ये आलू रहा भतीजे के जनेऊ में, चेरी आलू छिल रहा है। आही लोग भाग रहा है उधर। हो रहा है जनेऊ, और अभी कुछ देर में टकला भी होने वाला है। मटुक भाई देखिए गिलास बांट रहा है, खाली थम्स अप आने वाला है, थम्स अप आने वाला है, गिलास थमा दिया, पता नहीं कब आएगा कि नहीं आएगा। ये लेना बोतल लेना है ना, सब गिलास मिल जाएगा। इसका भी ब्लॉग बनाना कि हाँ हमको हाँ। मिल गया, नहीं तो ठीक है लाओ। बोला था थम्स अप, ला रहा है स्प्राइट। थम्स अप से मांगा है स्प्राइट की बात पता है। मतलब तू ही सबका दाम जानता है, हम लोग नहीं जानते हैं। चलिए चलते हैं यहाँ से, और फिर आएंगे कुछ देर बाद। कोचिंग करके आते हैं, कंप्यूटर क्लास करके, उसके बाद फिर आते हैं। अभी आ गए हैं घर पे, और जा रहे हैं अभी क्लास करने, और क्लास करके आएंगे तो फिर यहाँ पे चलेंगे गाइस। तो गाइस अभी चनपटिया से क्लास करके आ गए हैं, और चलते हैं मटुक भाई के घर। गाइस तो मटुक भाई अभी टकला हो चुके हैं। ये भी हस्त स्थित नाम गोत्र का हो पराशर गोत्र उत्पन्नम अमित सर्वाणम ब्राह्मणम। देखिए अभी आते आते यहाँ पे मिठाई का डिब्बा मिल गया। दिया कौन है पहले ये बताओ? तुम थोड़ा दिया, तुम दिया। तो इसमें क्या क्या मिठाई है गाइस, तो अभी खा लेते हैं गाइस। चॉकलेटी स्टार हमारे श्याम चाय जी हैं, क्या कुछ कहना चाहिएगा? यही कहना चाहते कि आपका दर्शन हो गया, हम धन्य हो गए। थोड़ा एक गाना सुना दीजिए पब्लिक को। अरे एगो गाना, एगो हो जाए। सब कोई पब्लिक क्या कहेगा? अमरीश भाई अभी टकला हो चुका है, और इनको अभी कुछ ही देर में कपड़ा पहनाया जाएगा। लाइट बंद कर दो। एगो तो लाइट नहीं के लगा वाला, लाइटे बंद कर देता है अपन कैमरा के। जी यही रहा बटुक मटुक। उपनयन संस्कार संपन्न हुआ, और भोजन कराया जा रहा है, आप लोग जो देख सकते हैं।